निकला हूँ घर से मैं पैसा उठा के, दादर से सीधा दुबई को जाते, मुंबई में रह के मैं हो चुका बोर। दिल तो ये बच्चा है दिल मांगे मोर, टिकट कटाया वीजा लगाया, पहली फुर्सत में ही छोड़ा ये मुंबई। बुर्ज खलीफा सपने में आई थी, बोली हबीबी कम टू दुबई, सीखो मुझसे जाते ब्रेक पे कैसे, मुझको भी जीना है शेख के जैसे। सपनों में ही करते आया मैं टपा ऊंट चलाऊंगा मैं भी तो रेत पे, हफ्ता हुआ नहीं दुबई में आके, पैसे कहाँ चले गए ये जेब से दुबई का खाके। चिकन और मटन आया सिंगम रिटर्न वापस ब्रेक पे, लगा हुआ ट्रेन के जैसे, आंखों में आ गया पेट के जैसे, तेरे तो बस की ये बात नहीं, हम जिंदगी जीते हैं शेख के जैसे।